दोस्तों एक स्प्लिट एसी में गोदरेज और आईएफबी इन दोनों में से बेस्ड ऑन द लॉन्ग टर्म अफोर्डेबिलिटी एंड रनिंग कॉस्ट कौन सा एसी खरीदना चाहिए? क्योंकि ज्यादातर लोग एसी खरीदने के बाद इलेक्ट्रिसिटी बिल से परेशान होते हैं, मेंटेनेंस से परेशान होते हैं। एसी खरीद लेना कोई बड़ी बात नहीं। तो ये चीजें ध्यान में रखते हुए गोदरेज और आईएफबी को हम कंपेयर करेंगे। तो दोस्तों गोदरेज बजट फ्रेंडली अप्रोच देता है और आईएफबी सर्विस एफिशिएंसी पे ज्यादा फोकस करता है। अब चॉइस आपकी रहेगी, बेस्ड ऑन योर रिक्वायरमेंट्स। आप ब्रांड तो सिलेक्ट कर सकते हो पर मॉडल नहीं, क्योंकि इनके सभी मॉडल जितने सक्सेसफुल नहीं होते और सभी मॉडल्स या फीचर्स भी ऑफर नहीं करते। बट यू डोंट वरी, मैंने आपके लिए कुछ बेस्ट सेलिंग हैवी डिस्काउंट वारंटी इंस्टॉलेशन और सर्विसेज के साथ सिलेक्टेड स्प्लिट एसीज व्यू प्रोडक्ट्स में टैग किए हैं फ्रॉम द बेस्ट सेलर्स। वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करें और फुल लेंथ स्प्लिट एसी बाइंग गाइड के लिए नीचे रिलेटेड वीडियो पर क्लिक करें।